अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माई चैनल एवरीवन। अच्छा जी, टुडे मैं ट्रक चेक कर रहा हूँ अशोक लाइलैंड। ओके, ट्रक इंडिया का अशोक लाइलैंड है, चेक कर रहे हैं 2022 मॉडल। ओके, EDC 17 है इसमें। EDC 17 पे आपने काम करना है तो आपके पास अच्छा डायग्नोस्टिक टूल होना चाहिए। बहुत सारे लोगों को इंडिया से मैसेज आते हैं कि हमें इंडिया की गाड़ियों की ट्रेनिंग चाहिए। देखें, इंडिया की गाड़ी मतलब कोई भी गाड़ी हो, मैं आपको ट्रेनिंग दे सकता हूँ, नो प्रॉब्लम। मेरे लिए कोई ये मैं नहीं देखता कि ये इंडिया की है, जापान की है, जर्मनी की है, जो भी हो, मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, ये इसमें कोड है, ये सॉफ्टवेयर एरर है, इसका कोई मसला नहीं है, ठीक है। ये अगर कोड आपके पास आ रहे हैं, नो प्रॉब्लम। ओके, EDC 17 अभी जो आ रहे हैं उनमें देखें काफ़ी सारे सिस्टम्स होते हैं, ठीक है। ये सर्विस डेटा रीसेट है। ओके, ये आगे ऑपरेशनल डेटा है। ऑपरेशनल डेटे में आके आपने काफ़ी सारी चीज़ें सेट करनी है, ठीक है। प्रेशर रिलीफ वाल, ओके, डेटा रिकॉर्ड, ये चीज़ें आपने रीसेट करनी पड़ती हैं। ओके, इसमें अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या थी, ठीक है। मैं पहले जब आया ट्रक में चेक लाइट नहीं आ रही थी। अभी मैं आपको कंफर्म बता दूंगा कि आप लोगों के इल्म में इजाफा हो जाएगा। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। ट्रक में प्रॉब्लम ये थी कि इसका ये लगा हुआ है EDC 17, ओके, बॉश का। इसकी ये 2 वायर्स का प्रॉब्लम था। ओके, ये ग्रिप है, मैन पॉजिटिव नहीं जा रहा था, और ये वायर। ओके, ये ज़रूरी नहीं है कि कंप्यूटर ही ख़राब हो। सबसे पहले आपने फ्यूज़ चेक करने हैं, नेक्स्ट इसकी पॉजिटिव चेक करने हैं। EDC 17 में बहुत सारे फंक्शन हैं। जाल टेस्ट भी अच्छा काम करता है इंडिया की गाड़ियों पे, और होटल मैक्सी से CV। होटल मैक्सी से CV मेरे पास फॉर सेल है, किसी भी भाई को चाहिए तो मिल जाएगा। वो इंडिया की गाड़ियों पे, मान, मर्सिडीज, सब पे अच्छा काम करते हैं। वीडियो मेरे चैनल पे मौजूद है। किसी भी भाई को कोई भी डायग्नोस्टिक टूल चाहिए आप मुझसे ले सकते हैं। ओके, और मेरा एक व्हाट्सअप ग्रुप है स्पेशल, मैंने आप लोगों की हेल्प के लिए बनाए हुए। किसी भी भाई को मेरे ग्रुप के अंदर ऐड होना हो तो वो मेरे साथ रब्ता कर लोगे, मैं इसको अपने ग्रुप के अंदर ऐड कर दूंगा। ओके, ये सिस्टम डिस्प्ले है जी। ओके, ये सारी चीज़ें अभी आ गई इसमें। ट्रक हो गया जी हमारा स्टार्ट। ओके, फ्यूल पंप, ड्यूटी साइकिल, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें शो हो रही हैं। ओके, आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, ठीक है। जितने लोगों के साथ शेयर करेंगे उनकी हेल्प हो जाएगी। ओके, और किसी भी भाई को मेरे ग्रुप में ऐड होना हो तो आप मुझसे रब्ता करें, मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया होता है। और किसी भी भाई को डायग्नोस्टिक टूल चाहिए हो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मैंने ग्रुप में भी बताया कि डायग्नोस्टिक टूल बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के मैं आपको दूंगा। 1 साल सॉफ्टवेयर की वारंटी होगी, 1 साल अडेप्टर की वारंटी होगी, सही है। और साथ में किसी भी भाई को ट्रेनिंग चाहिए होगी मैं दे दूंगा। और जो भाई मुझसे ट्रेनिंग डायग्नोस्टिक टूल लेगा उसको मैं ट्रेनिंग बहुत ही मतलब मुनासिब प्राइस में दे दूंगा, सही है। ओके, ट्रेनिंग मैं ऐसे देता हूँ कि आपकी गाड़ी अगर प्रॉब्लम है कहीं भी, मैं ऐसे एनी डिस्क या रिमोटली वायर चेक कर देता हूँ। ओके, आपकी गाड़ी अभी उन वायर को हम ऐसे नहीं लगाएंगे, वायर को पक्का करना है ऐसे। जब ग्रिप आपके ख़राब हो जाए तो आपने करना ये ऐसा ग्रिप बेशक आप काट दें, ग्रिप काट के वायरों को ज्वाइन करके ऊपर सोल्डरिंग कर दें। पहला ऑप्शन ये है। दूसरा ऑप्शन ये है कि ऐसा सेम ग्रिप चेंज कर दें। और ऐसा जो नोकल वाला ग्रिप होता है वो ना ही लगाएं, आप इसको वायर को सोल्डरिंग कर दें ताकि गाड़ी बार बार ख़राब ना हो। ओके, ट्रक अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गया। फ्यूज़ बॉक्स की इसकी लोकेशन ये है। मैं चेक लाइट नहीं आ रही, सबसे पहले मैंने इसके देखे हैं फ्यूज़ेस। ओके, जो मेन तरीका होता है। ओके, जब आपकी चेक लाइट नहीं आ रही होगी आपकी गाड़ी में डायग्नोस्टिक टूल नहीं लगेगा। ये उसके फ्यूज़ हैं। ये जो इसकी ऊपर वाली लाइनें हैं ना, ऊपर वाली लाइनों में सबसे जो फर्स्ट लाइन है, ठीक है, ये तकरीबन 6 फ्यूज़ हैं या 7।
ये सारे आपके इंजन के रिलेटेड है, कंप्यूटर के। और ये जो इसमें एक बात ये भी अभी याद रखनी है, अभी नई गाड़ियों में ग्राउंड कंट्रोल, ये जो शॉकली लैंड है इसका ECM का ग्राउंड कंट्रोल भी इधर है। ओके, 30 एम्पेयर का फ्यूज़ है जो ग्राउंड को भी कंट्रोल कर रहा है। ठीक है दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करो, और जिन भाइयों को मेरा ग्रुप ज्वाइन करना है वो मेरे व्हाट्सअप रब्ता करके इलेक्ट्रीशियन और मैकेनिक मेरे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, किसी भी कंट्री से हो, नो प्रॉब्लम। डायग्नोस्टिक टूल की डिलीवरी ऑल कंट्री में, आप चाहे जिधर से भी हों, आप पेमेंट मुझे भेज दें, डायग्नोस्टिक टूल दुनिया के किसी भी कोने में मैं भेज दूँगा। ओके, और टूल अच्छी क्वालिटी वाला होगा, मेरी जिम्मेदारी में होगा। सही है, जो भी बंदा मुझसे डायग्नोस्टिक टूल ले रहे हैं मैं उनको अपने ग्रुप के अंदर ऐड कर रहा हूँ। ओके, और जिन भाइयों को ट्रेनिंग चाहिए फ़ेस टू फेस ऑनलाइन, वो भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं। हाई लेवल वाली इंशाल्लाह ट्रेनिंग देंगे, जैसे भी ये मैंने गाड़ी क्लियर की है ऐसे आप गाड़ियाँ क्लियर करेंगे इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों, दुआओं में याद रखिए।